मटन मांसम कर रेडी करबा कहले फर्स्ट मटन को तो बॉईल कर देती मटन बट जब र भी कर नो प्रॉब्लम बट फास्ट ऑयल ने अदा रसुण पेस्ट देन ऑनियन पेस्ट ताको फास्ट भुणी ऑयल रे फ्राई कर दे सारापर तादे हाफ डाल नहीं चिली पाउडर जीरा पाउडर से चिली पाउडर कोरिएंडर पाउडर देन आमर करी लीफ शुखला लंका तापर लेमन जूस टिके सब ऐड कर सारापर मटन टाक से ग्रेवी सहित भल भाव कुक करने कुक करने कोरिएंडर चॉप ऊपर देवे और कोरिएंडर पाउडर मेन बेसिकली यार टेस्ट रे लिटिल भी स्पाइसी आ फ्लेवरटा कोरिएंडर ही ओके तो एत सुंदर डिश जोटा कि आम समस्ते जो मैंने मटन को बहुत भल पाती से भी इनफैक्ट यहाँ को बनई खाई पारे जेहेतु आर टच भी टिके लाइक माने आंध्र टच रोचे तो साउथ इंडियन टच रोचे तो भल लगे आपन को स्पेशली जेमती जो हिसाब से सेव आमर बनी समथिंग डिफरेंट रेगुलर हमें मटन आनले घरे कषा करके खाओ से माने सेटा सत कथा टाइप रो हमें बनै के आज खायार मूड अछि बहुत इजी रेसिपी आ बहुत कम आइटम रे जिनसटा रेडी तो सेति पई घर पई मटन करी तो सब बेले आमे घरे खाउछु बट मटन को नहीं कि आमे इनफैक्ट बाहर को भी जितना आमे रेस्टोरेंट जाओ मटन रो डिफरेंट माने डिश पे आमे टेस्ट करू बट जेहेतु होममेड मटन एंड बाहर खाଇବା मटन में टिक डिफरेंट थाए आकाश पताल फरक गोटा आसे तो घरे जदि आमे आमो हिसाब रे जो जगह रे आपन को लागुथुवा मटन ए जगह रे फेमस आपन सेमती जगह रो आनी की ए पैटर्न रे जदि आपन बनेबे ताहले टिके यूनिक लागिवो सो थैंक यू सेव आप एत सुंदर जिनसा आम व्यूअर्स मानक शिखेले मुझे जानची से निश्चय भाव घर बन ट्राए भी करेंगे थैंक यू।